तो देखिए यहाँ पे एक पीसीबी टेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए 3 फ़ैन लगाए हैं, 3 बल्ब, यानी 3 फ़ैन 3 बल्ब, ठीक है। तो यहाँ पे अभी एक कंप्रेसर का इसको लगा रखा है, तो मैंने प्लग इन कर दिया अभी कि फ़ैन ऑन हुआ है। यहाँ पे फ़ैन का कनेक्शन दिखाता हूँ आपको। अब यहाँ पे हम इसको टेस्ट स्विच ऑन करेंगे। ये हमने टेस्ट स्विच ऑन किया, देखिए दोनों फ़ैन ऑन हो गए और यहाँ पे कंप्रेसर का सिग्नल जो है कुछ इस तरीके से दे रहा है। अब ये बंद हुआ क्योंकि फीडबैक नहीं मिला। अब ये दोनों भी बंद हो जाएंगे और फिर चालू होगा। ये प्रोसेस चलता रहेगा और ये तब बंद होगा जब यहाँ पे एलईडी का ब्लिंक का एरर आएगा कंप्रेसर का, क्योंकि कंप्रेसर का लोड नहीं मिलेगा तो एरर आ जाएगा और पूरा ये बंद कर देगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ट्रांजिस्टर के थ्रू ये जो है बल्ब ऑन होता है, फ़ैन चालू होता है।